A very very good evening to all of you, my dear students. I am Anisha Das. On behalf of e-tuition family, welcome you again to our class. Let me remind you that our e-tuition family is providing you quality education for your better future. So don't forget to be a part of our family. So how are you all children? I hope you will be doing good. So today we are in the part 2 of this lesson. Before that, let me ask you some question by which I will be knowing that whether you have revised or not. So tell me, which is the fundamental unit of life? Yes, very good. It means you have studied. The cell is the fundamental unit of life. So tell me, how many types of organisms are there on the basis of their cell number? Yes, very good. They are of two types. What are they? Unicellular and multicellular. What are unicellular organisms? Yes, very good. The organisms which have one cell, and multi means many. The organisms which have many cells, they are called as multicellular organism. Very nice, children. Then we have discussed about the components of cell, which we'll be discussing today also, but in lot of details. So are you ready? So let's move ahead to today's class. So my dear children, what we will discuss today, we'll be discussing about the recap of the previous class, which we have done already. Yes. Then we will be discussing about components of cell. In that class also we have discussed. Today also we will discuss about the components of cell. Then we will be discussing about cell membrane. Yes. And next we'll be discussing about the cell wall. You may be wondering that, ma'am, what is cell membrane, cell wall? Just wait, we have very much interesting class today. Yes, so let's get started. Components of cell. Look at this amazing beautiful picture. You can see different parts of the cell. Inside the cell, rough endoplasmic reticulum, nucleus, nuclear envelope, nuclear pore, ribosomes, smooth endoplasmic reticulum, secretory vesicle, lysosome, plasma membrane and Golgi apparatus. In that class also we have studied about that. Yes, we have studied the different components of the cell. So today we'll be discussing about them in lot of details. So today we'll be discussing about mainly two components. They are cell membrane and cell wall. So let's get started. So the first one is cell membrane or plasma membrane. Cell membrane or plasma membrane. Membrane means what, guys? In that class also I have told you. Yes, they are covering. It means a cover. So tell me, why do we cover a cell? और वाई डू यू कवर एनी थिंग? हम कोई भी चीज़ को कवर क्यों करते हैं? टू प्रोटेक्ट इट. यस, हम अपने बुक को कवर करते हैं. वाई वाई डू यू कवर अवर बुक? सो दैट इट विल नॉट गेट बी टर्न, ताकि ये फट ना जाए. वाई डू यू कवर अवर मोबाइल फोन? एवरी वन हैज इट कवर ना. आई ऑल्सो हैव वन. आई हैव कवर्ड माई मोबाइल फोन. वाई? सो दैट इट विल नॉट गेट हर्ट. आई हैव टू प्रोटेक्ट माई मोबाइल. फॉर दैट आई हैव कवर्ड. लाइक दैट cell also needed protection. So to protect itself, cell has a membrane which is called a cell membrane. Cell has a covering, that is called a cell membrane. So easy, no? Okay, see, look at the first point. The outermost covering of the cell, it means in the animal cell, that separates the content of the cell from its external environment. Let me clear you that. So bachchon, hum mobile mein cover dalte hain. Sabke paas hai, mere mobile mein cover hai. To maine ye cover kyun lagaya hai? एक तो प्रोटेक्ट करने के लिए, और एक पॉइंट है. देखिए, अगर मैं सिर्फ ऐसे रखूँ ना तो मेरे मोबाइल क्या हो जाएगी? गंदी हो जाएगी. इसे लगाने से क्या हो रहा है? जो भी लगेगा ना, कहाँ पे लगेगा? मेरे कवर पे लगेगा. ये सुन लो. यस, इट मीन्स इट सेपरेट्स माय मोबाइल फ्रॉम द एक्सटर्नल एनवायरनमेंट. ये क्या करती है? अगर मैं ये कवर ना होता तो मेरे मोबाइल का बैक डायरेक्ट एनवायरनमेंट के साथ कॉन्टैक्ट में होता. लेकिन जैसे कि बीच में ये कवर आ गया, इट सेपरेट्स, ये अलग करती है किसको? मेरे मोबाइल को फ्रॉम द एक्सटर्नल एनवायरनमेंट. लाइक दैट ओनली आवर सेल हैज अ कवरिंग. हमारे सेल की कवरिंग है जो कि क्या करती है, सेल के अंदर जो भी कंपोनेंट्स हैं उसको एक्सटर्नल एनवायरनमेंट से अलग करती है. क्लियर? यू मे बी वंडरिंग दैट, मैम यू हैव रिटन द आउटर मोस्ट कवरिंग ऑफ द सेल बट इन एनिमल सेल, बिकॉज इट इज अ कवरिंग. ओके, फर्स्ट पॉइंट इज इट्स अ कवरिंग एंड इट सेपरेट्स एंड इट प्रोटेक्ट्स. क्लियर? But outermost covering of the animal cell means in animal cell, no, this is the outermost covering.
If my mobile is the animal cell, my cover will be the cell membrane. But in case of plants, my plant has another covering. That's why I have written the outermost covering of the cell only in animal cell is the cell membrane. But in plants, another extra covering is there because plant needs more protection. And about that covering, we'll be discussing later. So you have to wait for that. क्लियर द फर्स्ट पॉइंट. जो भी सेल की जो और एक कवरिंग होती है अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए, जो क्या करती है, सेल के अंदर जो भी कोई चीज़ है उसको एक्सटर्नल एनवायरनमेंट से अलग करती है, उसे हम क्या बोलते हैं, सेल मेम्ब्रेन. क्लियर. ओके, नाउ लुक एट द पिक्चर, लुक एट द डायग्राम. आपको कुछ दिखाई रहे, दिस इज द सेल मेम्ब्रेन. ओके, दिस इज द सेल मेम्ब्रेन. इट हैज टू लेयर्स ऑफ लिपिड्स. लिपिड्स के दो लेयर्स होते हैं, दैट्स व्हाई इट इज कॉल्ड एज लिपिड बाई लेयर. बाई मीन्स टू, सो इट हैज टू लिपिड लेयर्स, दैट्स व्हाई इट इज कॉल्ड एज लिपिड बाई लेयर्स. एंड इट हैज प्रोटीन मॉलिक्यूल्स इन बिटवीन. इनके बीच में क्या है, प्रोटीन मॉलिक्यूल्स हैं. सो नाउ टेल मी स्टूडेंट्स दैट बाई विच कंपोनेंट सेल मेम्ब्रेन इज मेड. लुक एट द पिक्चर एंड से डायग्राम को देखिए और बताइए कि सेल मेम्ब्रेन किससे बनी है. वेरी गुड, वेरी गुड, एक्सेलेंट. दे आर मेड अप ऑफ लिपिड्स एंड प्रोटीन्स. सो कैन आई से दैट लिपिड्स प्लस प्रोटीन्स लिपोप्रोटीन्स. येस, वेरी नाइस. आई कैन से दैट लिपिड्स प्लस प्रोटीन्स मीन्स लिपोप्रोटीन्स. ओके, सो द सेल मेम्ब्रेन इज मेड अप ऑफ लिपिड्स एंड प्रोटीन्स. लिपिड, हाउ मेनी लेयर्स ऑफ लिपिड्स, टू. इट मीन्स बाई लेयर लिपिड्स एंड प्रोटीन मॉलिक्यूल्स. ओके, इट प्रोटेक्ट्स द सेल. आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू द आउटर मोस्ट कवरिंग ऑफ द सेल इन एनिमल सेल मीन्स द सेल मेम्ब्रेन इज द कवरिंग ऑफ द सेल व्हिच सेपरेट्स द कंटेंट ऑफ द सेल फ्रॉम इट्स एक्सटर्नल एनवायरनमेंट. सेल की मेम्ब्रेन जो होती है वो सेल के अंदर जो भी कॉन्टेंट है उनको बाहर की एनवायरनमेंट से अलग रखती है और ये कवर करती है. एंड इट प्रोटेक्ट्स, ये क्या करती है, सुरक्षा करती है. नेक्स्ट इज इट इज मेड अप ऑफ लिपोप्रोटीन्स. वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड द सेल मेम्ब्रेन इज मेड अप ऑफ लिपिड्स एंड प्रोटीन्स. टुगेदर दे आर कॉल्ड एज लिपोप्रोटीन्स. क्लियर. ओके, देन मूविंग टू द नेक्स्ट पॉइंट. इट इज वेरी थिन, फ्लेक्सीबल एंड लिविंग मेम्ब्रेन. इट इज वेरी थिन. ओके, ये बहुत पतली सी लेयर होती है. फ्लेक्सीबल मीन इट कैन बी स्ट्रेस्ड आउट. ओके, वी कैन एडजस्ट इट साइज. इट इज फ्लेक्सीबल एंड इट इज ऑल्सो लिविंग. एंड इट्स फ्लेक्सीबिलिटी एनेबल्स द सेल टू एनगल्फ इन फूड फ्रॉम इट्स एक्सटर्नल एनवायरमेंट नोन इज एंडोसाइटोसिस एज इन एमोइबा. डू यू रिमेंबर एमोइबा? येस, इट्स अ येस यूनिसेल्युलर ऑर्गेनिज्म. इट हैज ओनली वन सेल. बिचारा, द वन सेल हैज टू डू ऑल द फंक्शंस. लाइक दैट इफ एमोइबा हैज ओनली वन सेल, इट हैज टू टेक फूड. हाउ इट विल टेक फूड विद द हेल्प ऑफ दैट वन सिंगल सेल ओनली? But see, the cell has one covering and the covering is very flexible which will help it to engulf the food. Engulf means to capture the food. With this process which is called as endocytosis, जो cell membrane होती है वो flexible होती है. वो क्या कर सकती है, food को capture करने में amoeba को help करती है, जिसको क्या बोलते हैं, endocytosis. Clear? The last point is clear? Yes, it is flexible. And the flexibility helps amoeba to engulf or capture its food from the external environment, which is called as endocytosis. Clear? Okay. Moving ahead. Now see, cell membrane, plasma membrane, more interesting facts. It allows the entry and exit of some materials in and out of the cell. You have been seen that in a movie theater, okay? All people are not allowed. Okay, some people having criteria. It means you have the tickets, you are allowed. Okay, if you are carrying any outside edible materials, you are not allowed. You are not allowed to take these materials. Like that, our cell membrane allows only some of the materials into the cell or out of the cell. ठीक है, तो कवरिंग क्या करती है, जो हमारी सेल मेम्ब्रेन वो सारे मटेरियल्स का अलाउ नहीं करती, कुछ मटेरियल्स को अलाउ करती है. जिसके पास पास है सिर्फ वही अंदर जाएगा और जिसके पास पास है वो सिर्फ आउट आएगा, मतलब बाहर आएगा. ओके, ऑल द मटेरियल्स आर नॉट अलाउड. इट मीन्स इट अलाउ सम ऑफ द सिलेक्टेबल पार्टिकल्स. ओके, सिलेक्टेबल मटेरियल्स. इट ऑल्सो प्रिवेंट मूवमेंट ऑफ सम अदर मटेरियल. इट ऑल्सो प्रिवेंट्स दैट यू कैनॉट गो आउटसाइड और यू कैनॉट कम इनसाइड. That's why it is called as selectively permeable membrane. Permeable means which allows. Selective means, see, the cell membrane is selecting that you are allowed and you are not allowed. Cell membrane क्या करती है, देखती है कि तुम्हें allow किया जाएगा क्योंकि तुम्हारे पास पास है. So that's why it is called as selectively permeable. It selects some materials which are allowed and which are not allowed. Clear? Okay. Moving to the next point. It maintains the shape of the cell. It maintains the shape of the cell. ठीक है,
तो ये क्या करती है, सेल के शेप को मेंटेन करती है, आउटर मोस्ट कवरिंग है, कवर क्या करती है, शेप को मेंटेन करती है एनिमल्स में. ओके, सी सी इट्स अलाउंग सम ऑफ द पार्टिकल्स, कुछ पार्टिकल्स अंदर जा रही है और कुछ क्या कर रहे हैं, पास करके रह जा रही हैं, बिकॉज इट दे आर नॉट सिलेक्टेड, दे आर रिजेक्टेड. सो सम ऑफ द सिलेक्टेबल पार्टिकल्स कैन ओनली मूव इन टू द सेल. क्लियर? ओके, नाउ सी टर्म्स टू अंडरस्टैंड, देयर आर सर्टेन टर्म्स. फर्स्ट वन इज डिफ्यूजन. सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, यू हैव टू बी वेरी वेरी अटेंटिव. ओके, द मूवमेंट ऑफ ए सब्सटेंस फ्रॉम ए रीजियन ऑफ हायर कंसेंट्रेशन टू ए रीजियन ऑफ लोअर कंसेंट्रेशन, एग्जाम्पल मूवमेंट ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड ऑक्सीजन. लेट मी क्लियर यू दैट द मूवमेंट ऑफ ए सब्सटेंस फ्रॉम ए रीजियन ऑफ हायर कंसेंट्रेशन टू ए रीजियन ऑफ लोअर कंसेंट्रेशन. हैव यू सीन ए स्लाइड? आप स्लाइड देखे हो, आप क्या करते हो, हाइट से नीचे गिरते हो. ओके, कैन आई गो फ्रॉम लोअर मीन्स विदाउट एनी एफर्ट, कैन आई गो? नो, बट हायर से हम लोअर को आ सकते हैं. लाइक दैट कुछ जो सब्सटेंस होती हैं, अगर वो हायर कॉन्सेंट्रेशन से लोअर कॉन्सेंट्रेशन को आती हैं तो उन्हें क्या बोला जाता है, उनके मूवमेंट को डिफ्यूजन. जैसे कि कार्बन डाइऑक्साइड ऑक्सीजन, लेट मी क्लियर यू दैट वी नो दैट वी रिलीज कार्बन डाइऑक्साइड. ओके, हम अपने बॉडी से क्या करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड को रिलीज करते हैं. कब रिलीज करते हैं? सी आउटसाइड एनवायरनमेंट में भी कार्बन डाइऑक्साइड है, इनसाइड आवर बॉडी कार्बन डाइऑक्साइड इज ऑल्सो देयर. तो कभी आपने देखा है आपको उबासी आती है नींद आने से पहले ना? यस. ओके, सी वी यॉन. सो क्या होता है उस टाइम कि हमारी बॉडी में जो कार्बन डाइऑक्साइड है ना उसका अमाउंट बढ़ जाता है. इट मीन्स इट हैज हायर कंसेंट्रेशन, सो इट विल गो फ्रॉम हायर कंसेंट्रेशन टू द लोअर कंसेंट्रेशन. वेयर इज द लोअर कंसेंट्रेशन? इन द आउटसाइड एनवायरनमेंट. तो हमारी बॉडी में भी कार्बन डाइऑक्साइड बहुत ज्यादा हो गई, उसे कहाँ जाना है, आउटसाइड एनवायरनमेंट मीन्स लोअर कंसेंट्रेशन को. सो इट विल मूव फ्रॉम आवर बॉडी टू द आउटसाइड एनवायरनमेंट. क्लियर? ओके, लाइक दैट ऑक्सीजन. ठीक है, हमारी बॉडी में भी ऑक्सीजन है, आउटसाइड एनवायरनमेंट भी ऑक्सीजन. मान लीजिए मुझे ऑक्सीजन की शॉर्टेज हुई, मेरे बॉडी में कम ऑक्सीजन है, तो वो कहाँ से आएगी? अभी आउटसाइड एनवायरनमेंट में ज्यादा ऑक्सीजन है, इट विल कम फ्रॉम द आउटसाइड टू इनसाइड. क्लियर? सो बाय दिस प्रोसेस, दिस इज कॉल्ड एज डिफ्यूजन, द मूवमेंट ऑफ ए सब्सटेंस फ्रॉम हायर कंसेंट्रेशन टू द लोअर कंसेंट्रेशन. जिसके पास ज्यादा है वो लोअर कंसेंट्रेशन को देगा, है ना? मेरे पास ज्यादा है तो मैं तो दूंगी ना, जिसके पास कम है, जिसके पास कम है वो मुझे ज्यादा कैसे देगा. क्लियर? ओके, मूविंग टू द नेक्स्ट पॉइंट, ऑस्मोसिस. वट इज ऑस्मोसिस? द पैसेज ऑफ वाटर फ्रॉम ए रीजन ऑफ हाई वाटर कंसेंट्रेशन थ्रू ए सिलेक्टिवली परमिएबल मेम्ब्रेन टू ए रीजन ऑफ लोअर कंसेंट्रेशन टिल इक्विलिब्रियम इज रीच. लेट मी क्लैरिफाई दिस पॉइंट. ऑस्मोसिस डिफ्यूजन की तरह होती है, लेकिन ये क्या है, पैसेज ऑफ वाटर. ये वाटर के केस में इसको ऑस्मोसिस कहते हैं. जहाँ पे वाटर ज़्यादा होगा वहाँ से वो कम वाले पोर्शन में जाएगी. क्लियर? थ्रू ए सिलेक्टिवली परमेबल मेम्ब्रेन. विच इज अ सिलेक्टिवली परमेबल मेम्ब्रेन? नाउ ओनली वी हैव स्टडीड, येस, द सेल मेम्ब्रेन. तो सेल मेम्ब्रेन के थ्रू वाटर क्या करेगा, हायर कंसेंट्रेशन से लोअर कंसेंट्रेशन एरिया को जाएगा. कब तक? टिल द इक्विलिब्रियम, जब तक वो सेम नहीं हो जाए. इक्विलिब्रियम मीन्स इक्वल नहीं हो जाती. क्लियर? ओके, लेट मी शो यू बेटा. ये बहुत ही जो हम डेली लाइफ में यूज करते हैं, यू हैव टू डू दिस एक्सपेरिमेंट. ओके, दीज आर रेजिंस, यानी कि किशमिश, ये सूखी हुई होती है ना. इफ़ विल पुट दैम इन वाटर ओवर नाइट, आप ना पानी में इसे कुछ देर के लिए भिगो, देन यू विल सी दैट दे ऑल हैव स्वेलन अप. वो क्या होते थे, फूल जाते हैं. वाई? बिकॉज सी द वाटर, सी वी हैव पुट द वाटर. वाटर क्या है, बाहर बहुत सारे वाटर है, लेकिन इन साइड द किशमिश, इन साइड द रेजिन, इज देयर एनी वाटर? किशमिश के अंदर वाटर थी क्या? नो, बिकॉज इट इज़ वेरी ड्राई. सो जब पानी के पास पहुंची, फ्रॉम द हायर कंसेंट्रेशन जो हमने मीडियम दिया है उसमें पानी बहुत ज्यादा है, यहाँ पे नहीं है लोअर कंसेंट्रेशन. सो इट विल गो इनसाइड द किशमिश, इट विल गो इनसाइड द रेजिन एंड इट विल स्वेल अप. इसीलिए किशमिश क्या हो जाती है, मोटी हो जाती है ना. यस, नाउ नेक्स्ट व्हाट विल हैपन. व्हाट विल हैपन मींस इफ वी पुट द सेल इनटू ए हाइपोटोनिक सॉल्यूशन. लेट मी क्लैरिफाई यू व्हाट इज हाइपोटोनिक. सी इफ द मीडियम सराउंडिंग of the cell has a higher water concentration than the cell. तो क्या होगा, देखिए हमने सेल को लिया और एक मीडियम में उसे डाला. ठीक है, द मीडियम इज हैविंग हाई वाटर कंसेंट्रेशन, यानी कि जिस सॉल्यूशन में हमने एक बॉडी को डाला वो सॉल्यूशन क्या है, वेरी डायल्यूट है, उसमें पानी ज्यादा है. तो क्या होगा, वो क्या हो जाएगा, हाइपो है. तो वाटर कंसेंट्रेशन सेल में क्या है, पानी कम है, लेकिन मीडियम में क्या है, वाटर ज्यादा है. तो क्या होगा, ज्यादा से वाटर कहाँ तक जाएगा, कम तक, यानी कि सेल के अंदर क्या हो जाएगा, वाटर घुस जाएगा. तो सेल क्या हो जाएगी, मोटी हो जाएगी, जैसे किशमिश के पास होती है. लुकिया,
ये देखिए नॉर्मल सेल थी, छोटी सी थी, इसके पास क्या है, पानी कम है, हमने एक मीडियम दिया जहाँ पे पानी ज़्यादा है, तो पानी क्या करती है, हायर कंसंट्रेशन टू लोअर कंसंट्रेशन, इट विल मूव इनसाइड द सेल एंड द सेल विल स्वेलन, हाइपोटोनिक सॉल्यूशन बन गया हमारा, यानी कि जो सॉल्यूशन बहुत ही डाइल्यूट होती है, सी द सेल विल गेन वाटर बाय ऑस्मोसिस, ये ऑस्मोसिस से, दिस टाइप ऑफ सॉल्यूशन इज नोन एज हाइपोटोनिक सॉल्यूशन, मीन्स इनसाइड द सेल इट इज वेरी मच कॉन्सेंट्रेटेड बट आउटसाइड द सेल इट इज लेस कॉन्सेंट्रेटेड, वेरी मच डाइल्यूट, वाटर का कंसेंट्रेशन ज्यादा है, ठीक है, वाटर का कंसेंट्रेशन ज्यादा है, बट अबाउट द कंपोनेंट्स, ओके, तो क्या है, बाहर जो है डाइल्यूट है, डाइल्यूट मीन्स वाटर ज्यादा है, लेकिन सेल के अंदर क्या है, वाटर बहुत ही कम है, तो जहां पे ज्यादा वाटर है, वाटर विल मूव टू द कम वाटर पोर्शन, यस लेस वाटर पोर्शन, सी आई हैव रिटन, आउटसाइड क्या है, आउटसाइड इज वेरी डाइल्यूट मीन्स मोर वाटर, एंड इनसाइड ऑफ द सेल इज कॉन्सेंट्रेटेड लेस वाटर, सो फ्रॉम मोर वाटर इट विल मूव टू द लेस वाटर, मीन्स फ्रॉम आउटसाइड इट विल मूव टू द इनसाइड सेल, दैट्स व्हाई द नॉर्मल सेल एंड द इनसाइड वाटर हैज एंटर्ड एंड द सेल हैज स्वेलन अप, क्लियर, द सेल विल स्वेल अप, तो देखिए बाहर के मीडियम में ज्यादा पानी था, सेल के अंदर में कम पानी था, तो ज्यादा पानी क्या कर लिया, सेल के अंदर आ गया, कब तक, जब तक है इक्वल ना हो जाए, तो ये क्या हो जाती है, स्वेलन हो जाती है, क्लियर, ओके, जैसे हमने किशमिश में देखा। नेक्स्ट इज व्हाट विल हैपन इफ वी पुट द सेल इनटू आइसोटोनिक, आइसो मींस सेम, तो हम ऐसा एक सॉल्यूशन लेंगे जिसमें सेल के अंदर जितना पानी हो वहां पे जो आउटसाइड एनवायरनमेंट में उतना पानी हो, तो क्या वाटर मूव कर पाएगी, वाटर कहाँ से मूव करती है, हायर कंसेंट्रेशन टू लोअर कंसेंट्रेशन, बट हियर कंसेंट्रेशन इज इक्वली सेम, विल द वाटर मूव, नो द वाटर विल नॉट मूव एंड इट विल रिमेन एज सेम, जैसे था वैसे ही रहेगा, ओके, सी आइसोटोनिक सॉल्यूशन मीन्स इफ द मीडियम सराउंडिंग ऑफ द सेल हैज एग्जैक्टली सेम वाटर कंसेंट्रेशन एज द सेल, सेल के अंदर जितनी है मीडियम में भी उतनी वाटर की कंसेंट्रेशन है, देयर विल बी नो मूवमेंट ऑफ वाटर अक्रॉस द सेल, तो मूवमेंट ऑफ वाटर नहीं होगी, इसे क्या बोलते हैं, आइसोटोनिक सॉल्यूशन बोलते हैं, द सेल विल स्टे द सेम साइज, क्योंकि मूवमेंट ही नहीं होगी, तो सेल जैसी थी वैसे रहेगी, लुक नॉर्मल, आइसोटोनिक सॉल्यूशन ये नॉर्मल थी, आइसोटोनिक सॉल्यूशन में वैसे ही नॉर्मल, क्लियर, ओके, मूव टू द नेक्स्ट, वॉट विल हैपन इफ यू पुट द सेल इन टू हाइपरटोनिक, सी दैट वन वॉज हाइपो, इट इज हाइपरटोनिक, हाइपर मीन्स बाहर के एनवायरनमेंट में पानी का जो है वाटर कंसेंट्रेशन बहुत कम होगा, लेकिन सेल के अंदर बहुत ज्यादा वाटर का कंसेंट्रेशन होगा, तो अभी पानी कहाँ से मूव करेगी, वाटर विल मूव फ्रॉम हायर कंसेंट्रेशन टू द लोअर कंसेंट्रेशन, मीन्स फ्रॉम इनसाइड इट विल गो टू आउटसाइड, इट विल रिलीज वाटर, सी इफ द मीडियम सराउंडिंग ऑफ द सेल हैज अ लोअर वाटर कंसेंट्रेशन देन द सेल, यानी कि बाहर के एनवायरनमेंट में कम पानी है, सेल के अंदर बहुत सारा पानी है, द सेल विल लूज वाटर बाय ऑस्मोसिस, तो सेल क्या करेगी कि मेरे पास ज्यादा पानी है, आई विल गिव टू यू, आई विल गिव टू द एनवायरनमेंट, सो इट विल रिलीज द वाटर, दिस विल हेल्प, दिस टाइप ऑफ सोल्यूशन इज नोन एज हाइपरटोनिक, सो वॉट विल हैपन जस्ट टेल मी, तो अब क्या होगा, सेल के अंदर पानी था, उसने कुछ पानी दे दिया, सो इट विल श्रंक, इट विल श्रिंक, ये क्या कर जाएगा, ये अपना साइज कम हो जाएगा, क्योंकि उसके अंदर से पानी निकल गया, सो सी आउटसाइड इज कंसंट्रेटेड लेस वाटर था, इनसाइड में डाइल्यूट था, मोर वाटर था, तो इनसाइड ने क्या कर लिया, अपने अंदर से पानी को रिलीज कर दिया, तो सेल विल श्रिंक, द सेल विल डिक्रीज इट साइज, क्लियर, ओके, नाउ सी सेल वॉल, व्हाट इज सेल वॉल, सी यू कैन सी द डायग्राम, ये इट इज अ सेल, सेल मेम्ब्रेन इनसाइड एंड दिस इज द सेल वॉल मीन्स आउटसाइड द सेल मेम्ब्रेन, कैन यू सी, या सी इट इज अ नॉन लिविंग रिजिड लेयर बट द सेल मेम्ब्रेन वॉज लिविंग, यस सराउंडिंग प्लाज्मा मेम्ब्रेन, प्लाज्मा मेम्ब्रेन यानी सेल मेम्ब्रेन, सेल मेम्ब्रेन के बारे में अभी हमने पढ़ा, नाउ ओनली वी हैव स्टडीड, यस इट इज द आउटरमोस्ट सेल इन द सेल, आउटरमोस्ट सेल इन द आउटरमोस्ट सेल मेम्ब्रेन मीन्स आउटरमोस्ट लेयर ऑफ द यस एनिमल सेल ना, लेकिन ये क्या है, ये एक प्लांट सेल है, दिस इज अ प्लांट सेल, तो प्लांट सेल में क्या होता है, सेल मेम्ब्रेन के बाद में और एक लेयर होता है, ओके द प्लांट सेल हैज अनदर मेम्ब्रेन अनदर कवरिंग दैट इज कॉल्ड एज अ सेल वॉल, आई हैव टोल्ड यू ऑलरेडी दैट व्हाई आई हैव रिटन देयर दैट द आउटरमोस्ट लेयर वॉज ओनली इन केस ऑफ एनिमल्स बट इन प्लांट्स इट इज द आउटरमोस्ट लेयरिंग विच वन द सेल वॉल, क्लियर, ओके इट इज अ नॉन लिविंग, ये नॉन लिविंग है और रिजिड है, वो क्या था फ्लेक्सिबल था बट दिस इज रिजिड सराउंडिंग प्लाज्मा मेम्ब्रेन, ये देखिए ये हो गया मेरा मोबाइल, ठीक है माई मोबाइल इज द सेल, ओके माई कवर इज द सेल मेम्ब्रेन, इफ अगेन आई विल कवर इट विथ समथिंग,
If it is raining, I will cover it with a mobile cover, means polythene bag. Okay, so the plastic one will be become the cell wall, another covering. Okay, like that in plant cell, this is the plant cell. Okay, this one is the cell membrane. Again another membrane will come, it will cover the cell membrane, that is called as the cell wall. ठीक है, प्लांट सेल में सेल मेम्ब्रेन थी जो सेल को कवर कर रही थी, फिर सेल मेम्ब्रेन को और एक लेयर, डबल प्रोटेक्शन, और एक लेयर आएगी जो क्या करेगी, सेल वॉल. ओके, देन सी, इट इज मेड अप ऑफ सेल्यूलोज. ये किससे बनी है, सेल्यूलोज से. बट सेल मेम्ब्रेन वॉज मेड अप ऑफ, यस, लिपिड्स एंड प्रोटीन्स, लिपोप्रोटीन्स. इट इज फ्रीली परमिएबल, बट सेल मेम्ब्रेन वॉज अलाउिंग. नो, सेल मेम्ब्रेन क्या करती है, सिलेक्टिव परमिएबल, वो सिलेक्ट करती है कि किस किस को एंट्री मिलेगी. बट सेल वॉल इज वेरी मच हार्टी, इट इज अलाउिंग एवरीबडी दैट यू कैन गो. ओके, बट सेल मेम्ब्रेन विल अलाउ, सेल वॉल ने भेज दिया कि तुम सब जा सकते हो, लेकिन सेल मेम्ब्रेन क्या करेगी, पास दे के अंदर छोड़ेगी. इट इज सिलेक्टिव. ओके, इट गिव्स रिजिडिटी एंड शेप टू द प्लांट सेल. इट इज, सी, इन द एनिमल सेल विच वन इज गिविंग द शेप, सेल मेम्ब्रेन. बट इन प्लांट्स विच वन विल गिव द शेप, यस, सेल वॉल. एंड इट गिव्स रिजिडिटी, इट मीन्स इट मेक्स इट हार्ड. ओके, सो द प्लांट्स आर वेरी मच हार्ड. क्लियर, देन इट अलाउ सेल्स टू, सेल्स ऑफ प्लांट्स, फंगी एंड बैक्टीरिया टू विदस्टैंड वेरी डाइल्यूट सोल्यूशन विदाउट बस्टिंग. तो इसीलिए क्या होता है, जो प्लांट्स होती है, फंगी होती है, तो क्या होता है, तो क्या करती है, जो हाइपोटोनिक सोल्यूशन अभी हमने पढ़ा ना, तो क्या करती है, वहाँ पर इनको बस्ट करने से रोकती है, सेल को प्रोटेक्ट करती है. क्लियर, सेल वॉल एंड सेल मेम्ब्रेन. सेल वॉल इज नॉन लिविंग, सेल मेम्ब्रेन इज लिविंग. सेल वॉल इज मेड अप ऑफ सेल्यूलोज, बट सेल मेम्ब्रेन इज मेड अप ऑफ लिपिड्स एंड प्रोटीन्स. इट इज फ्रीली परमिएबल, विच वन, सेल वॉल, बट सेल मेम्ब्रेन इज सिलेक्टिवली परमिएबल. क्लियर, क्लियर, यस, वेरी गुड. नाउ मूविंग नेक्स्ट, सी टर्म्स टू रिमेंबर. वॉट इज द टर्म, प्लाज्मोलाइसिस. अगेन अनदर टर्म इज प्लाज्मोलाइसिस. वॉट इज प्लाज्मोलाइसिस, when a living plant cell loses water through osmosis, there is shrinkage or contraction of the content of the cell away from the cell wall. This is known as plasmolysis. This much big definition, let me clear you in a very easy diagram. See, you can see the diagram. See, here everything is scattered, hai na, sab bichhda hua hai, everything is scattered inside the cell. But see, look here, everything is concentrated, they are together. Why this is so? दिस इज कॉल्ड एज प्लाज्मोलाइसिस. तो क्या होता है, ऑस्मोसिस की वजह से क्या होता है, ड्यू टू ऑस्मोसिस वॉट हैपन्स, द सेल विल श्रिंक, अदरवाइज इट विल स्वेल अप. सो बाई दिस, वेन द प्लांट लूजेस, इफ द प्लांट विल लूज द वॉटर, वॉट विल हैपन, द सेल विल श्रिंक. इफ द प्लांट विल गेन वॉटर, इट विल स्वेल अप. सो दिस इज द श्रिंकेज एंड कंट्रेक्शन ऑफ द कंटेंट ऑफ द सेल अवे फ्रॉम द सेल, दिस इज नोन एज प्लाज्मोसिस. तो जब प्लांट की सेल क्या करती है, श्रिंक कर जाती है, तो क्या होगा, उसके जितने सारे कंपोनेंट्स हैं ना, यहाँ पे आपको दिख रहे हैं नॉर्मल सेल है ये, लेकिन यहाँ पे श्रिंक हो गए, उसके सारे कंपोनेंट्स एक साथ आ गए. इट विल श्रिंक, इट विल कम अप टूगेदर, सारे कंपोनेंट जो है पास आ जाते हैं, या फिर क्या कर जाते हैं, दूर चले जाते हैं. कहाँ से, सेल वॉल से कंपोनेंट्स पास आ जाते हैं, लेकिन किससे दूर जाते, दिस ऑन द सेल वॉल. यू कैन सी द बॉक्स लाइक आउटलाइनिंग, दिस इज द सेल वॉल. तो ये सारे कंपोनेंट्स क्या हो गए, सेल वॉल से दूर आ गए, है ना. यू कैन सी हियर, सी, एवरी वन वॉज नियर टू द सेल वॉल, बट आफ्टर कंट्रैक्टिंग दे आर अवे फ्रॉम द सेल वॉल. दिस इज द प्रोसेस विच इज कॉल्ड एज द प्लाज्मोलाइसिस. क्लियर, जब सारे कंपोनेंट्स ऑफ द सेल विल बी अवे फ्रॉम द सेल वॉल, जब वो सेल वॉल से दूर चले आते हैं, दैट इज कॉल्ड एज प्लाज्मोलाइसिस. इट इज इन केस ऑफ प्लांट ओनली. ओके, क्लियर, अंडरस्टूड. Okay, let me revise. We have studied about cell membrane. What is cell membrane? The outermost covering in the animal cell. Okay, otherwise it's a covering in plant cell also, but outermost in animal cell. Then we have studied that what are plasma membrane made up of, or cell membrane made up of? Yes, lipoproteins. They are made up of lipids and proteins. What is the function of cell membrane? Yes, it protects. Yes, it gives size in animal cell. It gives shape to the animal cell. Clear. Okay, so what is the major function, that it's selectively permeable. Selective means the cell membrane only allows some of the selective materials. Then we studied about, yes, then we have studied about cell wall. It is present in plant cell. It is the outermost layer in the plant cell. Yes, it is made up of cellulose. It is very much rigid and non-living, but cell membrane was living, and it is freely permeable. It allows all the materials to go through them. Clear? Clear? Okay. Then we have studied about osmosis, diffusion, means from higher concentration to lower concentration. Osmosis,
Osmosis means movement of water from higher concentration to lower concentration. I gave you example of raisins, यानी किशमिश के. I gave you example of किशमिश. किशमिश में क्या होती है? वो सूखा होता है. When we put them in the water, what will happen? They will be swollen up. वो फूल जाती हैं. Because the water is higher in the outside environment and inside the kishmish there was no water. It is very much dry. So the water in the outside environment enters inside the kishmish, enter inside the raisins and the raisins swell up. Clear? Okay. What is plasmolysis? Yes, in plants, when the plant loses the water, what will happen? All the components of the cell move away from the cell wall. It gets shrinked and concentrated inside the cell. Okay, that is called as the plasmolysis. Clear? Okay. So now see, I have given you a very much nice quote. See, challenges are what make life interesting. Overcoming them is what makes life meaningful. यानी कि हमारे life में ना अगर problem ना हो तो हमारी life boring बन जाती है. Yes? So challenges is what that make the life interesting. Otherwise our life will be boring. So if we'll say that मेरे life में बहुत सारी problem आ रही हैं, बहुत सारे challenges आ रहे हैं, I have to give up. So don't never give up. Never give up. Because these are the things make us interesting, make our life interesting. So if we'll overcome them, your life will be very much interesting and meaningful. You will be an example to others that I have overcome so and so problems and I have been successful. Yes, clear? Thank you, students. Don't forget to subscribe to our channel and be updated with our video and revise this lesson. In next class, I will ask you some questions. So till then, goodbye. Have a nice day. Thank you.